हर 1040 ग्रेड का ऑयल सेम नहीं होता और यही मिस्टेक इंजन को बहुत महंगी पड़ती है। लोग कहते हैं 1040 सेम होता है, लेकिन असल फर्क बेस ऑयल का होता है। ये दोनों ऑयल ही एपीआई एसपी हैं, ग्रेड भी सेम है, मगर शेल जो है सिंथेटिक टेक्नोलॉजी पे है और हेवोनिन मिनरल बेस पे। सिंथेटिक ऑयल ज्यादा स्टेबल होता है, हीट को बेटर हैंडल करता है, इंजन क्लीन रखता है और लॉन्ग रन में स्मूथ रहता है। मिनरल ऑयल बेसिक लुब्रिकेशन देता है, शॉर्ट इंटरवल्स और नॉर्मल यूज के लिए ठीक है। तो सिंपल सी बात है, अगर आप परफॉर्मेंस और प्रोटेक्शन चाहते हैं तो शेल अच्छा है, अगर बजट और नॉर्मल यूज है तो हेवोलिन। एंड ऑफ द डे ऑयल का नाम नहीं, उसकी फॉर्मुलेशन मैटर करती है।